अस्सलाम वालेकुम। कभी के बाद ना कैंपिंग करना ना थोड़ा सा ज़रूरी पड़ जाता है और कभी कभी ना बंदे को कैंपिंग कर लेनी चाहिए। आज की इस वीडियो के अंदर मैंने भी ये सेम सीन किया। अब देखते हैं कि मैंने कैंपिंग क्यों की और किस वजह से की।